दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जब एक हवाई जहाज पुराना यानी उड़ने योग्य नहीं रहता है तो ऐसे में हवाई जहाज का क्या किया जाता है? तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि जो विमान खराब हो जाता है उन्हें डिपो में लाकर खड़ा कर दिया जाता है, जहां पर सबसे पहले इनकी अच्छे से धुलाई की जाती है। इस धुलाई में ऐसे रसायन भी मिले होते हैं जो कि इनमें जंग लगने से रोकते हैं। उसके बाद इसमें से हर एक जरूरी पार्ट को निकाल लिया जाता है, जिनका इस्तेमाल दूसरे विमानों में किया जाता है, और बाकी के बचे बॉडी को क्रेनों की मदद से डिसमेंटल कर दिया जाता है, या इन्हें कुछ ऐसे कंपनियों को बेच दिया जाता है जो कि इनमें होटल या रेस्टोरेंट खोलते हैं।